एक वर्कशॉप में ऑब्जर्व कर रहे थे। काफी कार्स में डैम्पिंग होती है, लेकिन कैबिन नॉइज में उतना रियल डिफरेंस फील नहीं होता। और रीजन सिंपल है, अप्रोच। साउंड डैम्पिंग का मतलब सिर्फ डोर्स पर शीट्स लगाना नहीं होता, हर पैनल का वाइब्रेशन बिहेवियर अलग होता है। इसीलिए रियल डैम्पिंग पैनल स्पेसिफिक लेयरिंग के साथ ही इफेक्टिव होती है। एक्सटेंसिव टेस्टिंग और रियल वर्ल्ड ऑब्जर्वेशंस के बाद अब हमने इंट्रोड्यूस किया पैरामैट डैम्पिंग, एक मोर इंजीनियर्ड अकूस्टिक अप्रोच के साथ। और अब ऑटोनेशन इज ऑफिशियली द मास्टर स्टोर फॉर पैरामैट डैम्पिंग इन छत्तीसगढ़, रायपुर। इंस्टॉलेशन के बाद डिफरेंस सिर्फ सुनाई नहीं देता, ड्राइव के अंदर फील होता है, रोड नॉइज रिड्यूस होता है, वाइब्रेशंस कंट्रोल होते हैं और कैबिन नोटिसेबली कामर हो जाता है। और इंटरेस्टिंग पार्ट ये है, काफी टाइम से